अरे भाई ये हो गया नहीं भाई, कल की बात आप आज मत लाओ उसको, आज की बात करो ना। यहाँ पर मेरी बात तो सुनो भाई, तुम तो समझदार हो। मैंने कल आज वहां जाकर के जितनी प्रकार से हो सकता है वो सब करा। हम आज अपने पूरे दिन की बात करें, आप बात मान के चलिएगा, सरकार ने हर विषय का मौके पे जाकर बहुत असंवेदनशील सरकार है हमारी। जब तमिलनाडु ने निर्णय लिया और अपने आप ये कहा कि कफ सिरप में ऑलरेडी वो तत्व पाए गए जिससे बच्चों की जान जाती है, फिर भी हमारे मुख्यमंत्री क्लीन चिट देते, हमारे स्वास्थ्य मंत्री क्लीन चिट देते रहे। तो इसी वक्त स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा लेना। But when we speak of the blame game, the health ministry sources, what we are learning is now saying that the drug controllers that govern private companies and the health ministry is now holding the state accountable, including the CDSCO, which is the drug regulator, had recommended the cancellation of the license, and it was Tamil Nadu drug controller has now been advised to cancel the license immediately. तत्काल उस कंपनी के खिलाफ ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत मुकदमा कायम हुआ, एसआईटी का गठन हुआ। यहाँ से पुलिस की टीम रवाना हो गई, वहाँ चेन्नई और कांचीपुरम में पहुँच के कल कांचीपुरम में जो उनका उसका घर था वहाँ से इस कंपनी के मालिक को गिरफ्तार भी कर लिया गया है।